25 अगस्त 2025। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नमस्कार, आदाब। तो आज एक मज़ेदार वीडियो में मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अ स्टेप टू द नेचर पे वेलकम करूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मौसम भी अच्छा है और थोड़ी बहुत ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है। तो उसके साथ साथ कल रात को बारिश भी आई थी, अचानक आ गई थी कि अब क्या कर सकते हैं। और बारिश से हमारे सब्ज़ियों को फ़ायदा भी पहुंच रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। आप चेक कर सकते हैं कि फ्लावरिंग ही फ्लावरिंग हो रही है। ये मेल फ्लावर्स हैं लौकी या कद्दू के सब्ज़ी के ऊपर। कल तक एक फ़ीमेल फ्लावर भी आया था अल्हम्दुलिल्लाह से, आप चेक कर सकते हैं। ये एक फ़ीमेल फ्लावर था, इससे हमने हैंड पॉलिनेशन किया था। तो इसके ऊपर अभी मेल फीमेल का जो एक पॉलिनेशन होता है, मिलाप होता है, उसके बाद ही हमारी सब्ज़ी बनती है। ये एक छोटी सी लौकी है, अभी लौकी ये बड़ी होके हमारी एक सब्ज़ी भी बन सकती है। ये इसका फ्लावर था जो एक अभी ड्राई हो गया, मतलब सूख गया है। तो उसके साथ साथ के हमारे लश ग्रीन सब्ज़ियां भी हैं और तोरई के सब्ज़ी के ऊपर अभी मेल फ्लावर्स आ रहे हैं। आप चेक कर सकते हैं कि इसके ऊपर ओनली मेल फ्लावर्स आ रहे हैं। ये एक मेल फ्लावर है अल्हम्दुलिल्लाह से। इसकी हमने 3G कटिंग करेंगे तो इसके साथ ही फीमेल फ्लावर्स आना स्टार्ट होंगी, क्योंकि इनका जो 3G कटिंग 1G कटिंग जो भी होती है तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस निकलेंगी। ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस निकलेंगी तो हमारी ज़्यादा से ज़्यादा सब्ज़ी बनने के आसार हो सकते हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, कल बारिश वाला पानी है जो इस टब में यहाँ पड़ा हुआ था, तो इस टब में ये पानी भर गया है। और उसके साथ साथ थोड़ी बहुत जलेपिनोज की सब्ज़ी है और ग्रीन चिल्ली है और भिंडी की सब्ज़ी तो इख्तिताम पे आ गई है। तो भिंडी के ऊपर कुछ भी हमारे आसार नहीं है, भिंडी का ख़त्म इख्तिताम हो गया। अभी चूँकि मानसून चल रहा है, मानसून के बाद ही हम सब्ज़ियां उगाएंगे ताकि हम आराम से अच्छे से मिट्टी बनाएं, सीड्स लेकर आएँ, उन सीड्स को लगा कर देखें, फिर आपके लिए भी नए नए कंटेंट भी लेकर आएँ। तो मैंने सोचा कि हमारे किचन गार्डन में नए नए सब्ज़ियां लग रही हैं, तो नए नए फ्लावरिंग हो रही है, नई नई ग्रोथ हो रही है। तो मैंने सोचा कि आपके लिए भी एक गुड न्यूज़ दे दें कि अभी अभी इंशाअल्लाह बारिशों के बाद बारिश से हमें कुछ फ़ायदा भी मिला है कि अच्छी अच्छी ग्रोथ और नई नई सब्ज़ियां लग रही हैं हमारे किचन गार्डन में। तो अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत ही अच्छी ग्रोथ है सब्ज़ियों की, ऊपर ऊपर चढ़ रहे हैं, एक नई लुक दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये हमारे 2025 का एक आइकॉनिक एक पिक्चर रहेगी जो हमारे चैनल पे रहेगी इंशाअल्लाह। एक पिक्चर, एक अच्छी पिक्चर लग रही है, आइकॉनिक। एक हमारी जो सब्ज़ियाँ ऐसे ऊपर इनको सपोर्ट दी हुई है, तो इंशाअल्लाह ये सबसे अच्छे से अच्छी लग रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से लश ग्रीन सब्ज़ियाँ हैं और साथ में परिंदे भी हैं, आप चेक कर सकते हैं। और इधर थोड़े बहुत क्लाउड्स भी हैं, क्लाउड्स के साथ साथ ट्रीज भी हैं। तो चारों तरफ नेचर ही नेचर है। आप इसी तरीके से अपने घरों में सब्ज़ियां उगाएं और सब्ज़ियां उगाएं, हेल्दी रहें, फ्रेश रहें और मस्त रहें। तो जो छोटी सी वीडियो थी सब्ज़ियों के बारे में, जैसा कि आज 25 अगस्त 2025 थी, तो कुछ भी अच्छा लगा हो, हमारी सब्ज़ियाँ अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हमारे अ स्टेप टू नेचर के चैनल को। अल्लाह ताला आपको सारी नेमत अता करे, अल्लाह ताला आपको दुखों और बीमार से बचाए, अल्लाह ताला आपको हर दुनिया और आखिरत की नेमतें अता करे। अगर ज़िंदगी रही तो अगले वीडियो में मिलेंगे। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। लाइक नहीं करते हैं आप, लाइक दबा दें ताकि रीच बढ़ती रहे हमारे वीडियोस की, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें। तो शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, वो भी देखें, वो भी इन्फ्लुएंस हों, ताकि वो भी अपने रूफटॉप के ऊपर सब्जियां उगाएं। तो मिलते हैं ऐसी नई और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम और टाटा बाय बाय। तो मिलते हैं ऐसी नई और अच्छी वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम।